रिपेयरिंग। पहले का टाइम था कि हम लोग मोबाइल रिपेयरिंग में इतना पैसा कमाते थे, बहुत ही अच्छा हम लोग का मार्केट चलता था कीपैड फ़ोनों में। लेकिन अब ऐसा हो गया है कि हमारा कोई मार्केट ही नहीं चल रहा है, पूरी तरह से वेस्ट है हमारा मोबाइल मार्केटिंग। मुझे लगता है कि मोबाइल रिपेयरिंग छोड़ देना चाहिए। तो कुछ ऐसी थिंकिंग हो गई है हमारे मार्केट में लोगों की। बहुत सारी चीज़ों के बारे में हम बात करने वाले हैं आज के इस वीडियो में। वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। सबसे पहले तो बहुत सारे लोगों के मन में आजकल चल रहा होगा जो मोबाइल दुकान खोलना चाहते हैं या फिर मोबाइल दुकान या फिर रिपेयरिंग लाइन में घुसना चाहते हैं या फिर घुस चुके हैं लेकिन अभी पूरी तरह से ग्रो नहीं हुए हैं। अरे कहना क्या चाहते हो? तो बहुत सारे लोगों के मन में डाउट चलता है आगे चल के क्या मोबाइल लाइन में हम पैसा